this is going to be moving month. और किचन अभी भी चल ही रहा है हमारा, जमानों से चल ही रहा है। मेरा फ्रिज नेकेड हो गया पूरा, बाप बन रहा है। करंटली आई एम इन बिटवीन थ्री हाउसेज। यू वांट टू मीट माय डेट? हाय व्हाट्स अप यू गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड हसल विद सार, वेयर यू एंड आई वी हसल टुगेदर। वी आर फाइनली डन विद द रूम रिवील्स ऑफ द सारा स्क्वाड होम। ओ माय गॉड, इट फील्स लाइक इट टुक एन इटर्निटी टू मेक दिस हाउस। आई नो कि लिविंग रूम बचा हुआ है, बट द वाइब ऑफ माय होम वाज वेरी मॉडर्न मिनिमलिस्टिक, एंड दैट्स व्हाई मोर ऑफ द स्टोरेज एंड एलिमेंट्स आर हैपनिंग इन दिस specific rooms like the kitchen, bedroom and the studio room. All three have a lot of character to them, and then the living room is just very open, spaced out. I am planning ki main acha sa updated home tour aap log ko bana ke dungi, because we have made some changes here and there even after the room tours went live, which I know sounds like oh my god sara aapko kaam khatam hi nahi ho raha hai, but I think this is the process of making your home, you know. Ghar ka kaam kabhi khatam hi nahi hota. Once you start living, you feel like ye bhi chahiye, ye bhi chahiye, ye bhi chahiye, and then you start adding like more things. So for the home tour I'm going to like delay it a little bit, and I'm going to first take you on the journey of moving into the Sara Squad home. While you were moving is when the real kalesh happened, and you know bahut kuch seekhne mila in this journey. And I always believe on my channel that when you all are living my life with me, I want you all to see the good and the bad. You all saw all the fancy stuff, so I want you all to see kya hua behind the scenes and what it took, especially in the last couple of weeks jab main Paris se wapas aayi, what it took to actually shift into my dream home, because not everything is roses and peonies. Some things can look very beautiful on the outside, but andar hi andar bahut zyada problems hoti hai. So I want to take you all on the moving into the Sara Squad home journey. Aur mujhe pata hai ki aap logo ye vlogs dekhne mein bhi bahut maza aayegi, full of so many memories that I am holding very close to my heart. Aur ab jab main bhi ye vlog dekh rahi hu, mujhe khud itna maza aa raha hai, because right now I'm talking to you all in present time. So I know when you go into flashback mode, you will only take all the lessons from this, and that's exactly how I like to look at life. Because if you only think of your problems and you sit down with it, तो आप कभी खुश नहीं रह पाओगे. फॉर यू टू बी हैप्पी, हैप्पीनेस इज अ चॉइस. यू नीड टू लर्न फ्रॉम योर मिस्टेक्स एंड एक्सेप्ट देम एंड मूव ऑन एंड मूव फॉरवर्ड. एंड शायद वो गलती आपकी ना हो, शायद किसी और की गलतियों की वजह से भी आप उदास हो रहे हो, बट द थिंग एंड द मैटर ऑफ फैक्ट इज दैट टिल यू डोंट मूव ऑन, you will never be happy. So I want to be happy in my home, and alhamdulillah I am happy in my home today, but that is only because I have accepted ki jo hua so hua, ab aage I will take control and I will take charge and I will better things for myself. And if you know me really well, you know I like to remember phases of my life through fragrances. Fragrance is a huge way of how I virtually keep my memories, like a virtual album. Jab bhi main travel karti hu, main ek nayi fragrance ke sath travel karti hu, taki jab bhi main ghar aake wo perfume lagau ya wo deodorant lagau, तो मुझे याद रहे वो सारी मेमोरीज दैट आई मेड ऑन दैट ट्रिप. एंड नाउ दैट आई एम एम्बार्किंग ऑन अ न्यू चैप्टर ऑफ माय लाइफ ऑल टुगेदर, आई एम नाउ लिविंग इन द हाउस वर्कर फ्री, अल्हम्दुलिल्लाह. आई डोंट हैव एनी वर्कर्स हवरिंग ओवर माय हाउस. धूल मिट्टी फाइनली निकल चुकी है घर से, एंड आई एम जस्ट रियली एंजॉयिंग द प्रोसेस ऑफ इन लिविंग इन माई ओन ड्रीम होम. आई वॉन्ट टू रिमेंबर दिस चैप्टर ऑफ माई लाइफ विद अ न्यू फ्रेग्रेंस. एंड इन द मंथ ऑफ जून आई स्टार्ट यूजिंग रेनीज फ्लोरल फेस्ट परफ्यूम, एंड ओ माई गॉड, आई एम ऑब्सेस्ड विद हाउ गुड दिस स्मेल्स. आई एम नॉट मच ऑफ अ फ्लोरल गर्ली, बट जब मैंने इसको स्मेल किया ना, आई रियलाइज दैट इफ यू मिक्स अ फ्लोरल परफ्यूम रियली वेल, इट कैन स्मेल सो यूनिक एंड सो डिफरेंट. दिस परफ्यूम हैज अ टॉप नोट ऑफ सिट्रस, एंड इट्स वेरी वेल ब्लेंडेड विद वेनिला एंड रोजेज एंड पीनीज विच आर द मिड नोट्स. तो इतना अच्छा और यूनिक ब्लेंड है ना, आई पुट दिस इन द मॉर्निंग एंड आई स्मेल लाइक दिस ऑल थ्रू आउट टिल द इवनिंग. एंड दिस इज एक्चुअली अ बजट फाइंड यू गाइज, दिस इज अंडर ₹600, बट इट मेक्स यू smells so expensive, like super luxurious. I think it's a very versatile perfume as well. आप इसको day में भी लगा सकते हो, night में भी लगा सकते हो. Till you don't smell it for yourself, I don't think you'll be able to tell what I'm talking about. If you're looking to buy yourself a good new perfume, then you should give this one a shot. आप मेरा discount code use कर सकते हो Sara10, and you'll get an additional 10% discount. I'm gonna leave the link for you description box में if you wanna gift somebody, mom, your friends, birthdays coming up. It's a great girlfriend gifting option, or just gift yourself. I'm excited to be creating a lot more memories in my home and remembering them with this perfume. I would like to thank Renny for partnering with me for today's video, and now let's get into the drama.
आई वेंट टू द जिम आफ्टर लिटरली व्हाट फील्स लाइक एजेस. मैं यूजुअली मॉर्निंग जिम पर्सन नहीं हूँ, तो जैसे ही जिम से आई मुझे इतनी नींद आई थी, आई वेंट टू स्लीप एंड नाउ आई एम हैविंग माय कॉफी इन दिस गो टू कप एंड वी नीड टू गो टू द सारा स्क्वाड होम एंड चेक ऑन अ लॉट ऑफ लाइक फाइनल थिंग्स. देयर इज अ वेरी ह्यूज पॉसिबिलिटी दैट टुमारो माइट बी द डे दैट वी मूव. लेट्स गो एंड सी व्हाट इज द स्टेटस ऑफ द हाउस राइट नाउ. आई कैन टेक यू ऑल थोड़ो सा. वी हैव कम टू मेक अ डिसीजन कि वुडन फ्लोरिंग ऐसा लगना चाहिए कि ऐसा लगना चाहिए. दिस इज हॉरिजॉन्टल व्हिच विल और ऐसा सीधा लगा के दिखाओ. शर मेरे को तो समझ ही नहीं रहा है डिफरेंस. ये सीधा है और ये हॉरिजॉन्टल है. यही करो. हाँ वर्टिकली बोल जैसे रूल रहता है सारा. हाँ वैसे ही अपना फ्लोरिंग का फिगर है. ठीक है वही करो भैया. This will be done. This is a one day job. We are putting this over the tiles. We don't have to break the tiles for a wooden flooring. टाइल छुपाने के लिए टाइल छुपाने की जरूरत नहीं है. फ्लैट पट्टी मारोगे तो भी चलेगा. व्हाट इज फ्लैट पट्टी? ये ऊपर का टाइल नहीं है क्या? ऊपर टाइल नहीं है. पेंट इसीलिए तो बोल रहा है. हां तो फिर स्कर्टिंग मारो. तो सामने इसके लगाना नहीं पड़ेगा. वो बोल रहा है ऐसे लगाना नहीं पड़ेगा. ऊपर नीचे दोनों ऐसा ऊपर लगाना है. ऊपर नीचे ऐसे लगाओगे तो फिर वो जॉइंट कहाँ से होगा? जॉइंट नहीं होगा. वो एल पट्टी डालना पड़ेगा फिर जॉइंट करने के लिए. वो एल पट्टी डालेगा. ऊपर लगाना पड़ेगा क्योंकि अगर साइड कटिंग लगाएंगे तो ऊपर से गैप दिखेगा पूरा. वही मैं बोल रहा हूँ क्योंकि आपका राउंड में आएगा ना. वो राउंड में आता है. एल पट्टी मारोगे. जस्ट कम्प्लीटेड चेकिंग ऑफ व्लॉग एडिट. ये हो गया है एंड आई एम जस्ट फ्लिपिंग थ्रू द पेजेस ऑफ माई प्लानर. अप्रैल भी खत्म हो गया गाइस. अभी नया महीना शुरू हो चुका है. दैट इज मे एंड नाउ दिस इज गोइंग टू बी मूविंग मंथ. गॉटा गेट माई मूविंग प्लान ऑफ एक्शन इन टू प्लेस. Later. I did the full planning of the dates, just blocked Amit's dates, and then now my full bed is actually being made in a mattress. It's a fabric bed, it's not a lakde ka bed like this. So wo pura banega on site by the fabric guy, jo mera sofa and chair everything he's making, and he's not available. I had blocked his timing since a week, but now last minute his workers have gone to Gao, so he's not available like labor wise unke paas log nahi hai to come tomorrow and day after and do it. So but kal hum shift kar denge. Like, मैं अपना गद्दा डाल के आई जस्ट वॉन्ट टू डू दैट शुभारंभ टुमारो एंड देन टेक इट फ्रॉम देयर. आई फील लाइक दिस मूव आई डोंट वॉन्ट टू मेक इट एकदम झटाक से के बस एक ही दिन. ये रेंटल का घर नहीं है कि आई हैव अ टेन्योर दैट्स एक्सपायरिंग एंड आई हैव टू मूव विद ऑल माई सामान इन वन बिग फैट टेम्पो एवरीथिंग इन वन शॉट. आई रियली वॉन्ट टेक इट अ वेरी लाइक स्लो एंड स्टेडी मूविंग इन सीरीज होगी. जैसे सारा स्क्वाड होम जैसे मेकिंग को टाइम लगा मूविंग इन को भी टाइम लगा. फुल मे आई वॉन्ट टू टेक एंड डू दिस आराम आराम से. आई हैव नॉट इवन पिक्ड अप अ लॉट ऑफ ब्रांड कैंपेन्स दिस मंथ. आई रियली like kept myself free to just you know soak in the process of moving into this home. Like I really want to absorb the feeling because it's huge for me. It's a very very big deal. Like last minute changes are being done, last minute things are being added. Everything has to come together for the day that Amit stands to shoot the home tour, which is now decided as 13th May. That's my mom and dad's anniversary day. So wo din pe I'm thinking ke we will shoot the home tour. I did a little mini Amazon haul, so I ordered this new supplement that my न्यूट्रिशनिस्ट हैज पुट मी ऑन. तो ये सप्लीमेंट अभी मुझे कल से शुरू करना है एंड आई ऑर्डर दिस लिटिल डिटेल फॉर माय हाउस व्हिच इज लाइक अ सोफा. व्हाट इज दिस कॉल्ड? आर्म ट्रे. अभी मेरी अमेज़न विशलिस्ट में जो भी होम डेकोर आइटम्स थे नाउ इज द टाइम टू परचेज स्टफ. एक्चुअली मेरे घर में कुछ भी ऐसा वुडन एस्थेटिक है नहीं, बट दिस इज अ वेरी कूल थिंग. यू पुट इट ऑन द अंडरस्टूड येस यू पुट इट लाइक दिस ऑन द सोफे का. तो भी जो भी लोग सोफे पे कॉफी पिए चाय पिए जो भी पियो प्लीज इस पे रखो. अगर मेरे सोफे पे किसी ने कुछ गिराया ना जनरल जेनेरिक टर्म हुएवर कम्स टू ऐसे तो फिर वी विल टेक अ लॉट बोथ साइड के लिए. व्हाट डू यू मीन अ लॉट? तो पूरे सोफे पे थोड़ी बिछाएगी, फिर लकड़े का ही सोफा बनाना चाहिए. लेट गो विद द हाउस का एस्थेटिक. बट दिस इज ऑलवेज अ क्लिपिंग ना, वी आर जस्ट यूजिंग इट व्हेनेवर वी नीड.
No, it's supposed to be kept all the time, but it's fine. I'll see if you get metal ones. Mm. But it was so nice, so I got it. If not, these people can use it in this house. They to definitely should use because Ishan just messed the full sofa up. I'm actually going to be doing this nano coating, jo aap fabrics or marble wagere pe kara sakte ho, jisse if you spill something and you do this, it just goes away. It doesn't soak, the fabric doesn't soak inside. Jo bhi coffee gira ya kuch bhi gira, salan ya dahi, like is pe to Ishan ne itna dahi gira hai is particular sofa pe. Mummy and all did not know about this, but I found out about this through my interior that you can do nanotech coating. You have to keep doing it like every 6 months or something, and whatever you spill on it, it's easy to clean, so it doesn't seep into the sofa's fabric. Or you can do it on anything, your armchairs, your dining chairs. You can also do it on marble, then marble doesn't stain easily. So that coating I'm gonna get done for sure. Like jis din mera loose furniture deliver ho, usi din I'm gonna get all this done. Ab tak deliver nahi hua hai to. But hum fir bhi ek overnight bag pack karenge because tomorrow is gonna be day one in this Ascore home. I have made up my mind, abhi kal kuch bhi bane nahi bane, main zameen pe soungi, but I am going to go sleep in this Ascore home tomorrow. If I don't make the move na, it will never happen. These workers will never leave. I know ki now I have to go and sit on their head and make sure everything's done and we can finally have a ready house. Few moments later, sara kaam complete kar liya hai maine, mere vlog ko upload pe dal ke naam. Going to West Elm, they've got a store in the Geo Mall. Not the new wala Geo Mall, the old wala Geo Mall. Usme there is a West Elm store. I don't know how much collection online jo hai wo store mein milta hai, but I really wanted to see it first hand. Jo store mein experience karoge wo different hoga, of course online different hoga. The signal has started. I'll see you in the mall. This EMI option in West Elm, such good bed linen. Oh my god, I'm so tempted guys. I get tempted very fast, but we gotta control. Okay, wow, look at this gamla. Okay Sara, focus. What do we need? What do we need? This armchair is so cute. Meri bhi armchair ka yehi fabric hone wala hai. 90,000. I made mine very cheap, 30,000. These are coffee table options. Coffee tables, yeah. Do you have this in store for me to see? I don't have this. I have a drink table in the same. It's the same collection, so you can understand the look and feel of it. Like I want to also understand how heavy it is, because I don't want a very heavy coffee table since I keep moving it for shoots. I understand. Do you have this in store? This? Or the black, like? This we might have downstairs. This? No, not even this one. This? Yeah, this we have. Oh, okay. Yeah, this is not that big. Online mujhe itna bada lagta hai. Like how heavy is it? It's heavy, but like I want to see if I can lift it easily. Yeah, this is much lighter. This is much more possible to move. Yeah, but actually the thing is I don't have this finish in my living room anywhere. This is the wood finish. I want something contemporary, like the fluted white or the black. Any of the black coffee tables would also do. I don't like this wood finish, yeah. I've not opted for this at all in the house. We've come to the what, garage sale of West Elm? West Elm's unhidden section, which is in the Geo Mall ka niche ka portion. So there's basically stuff with minor defects, but it's on discount. So gotta see if I like something over here. Something like this would work for the side table. Oh, there are so many key tables also. Ooh, I like these. See these? We are officially moving into the Ascore home. The day is finally here, you guys. We waited for this so long. Start of the year. Se. Actually, I was last year because I gave Diwali pe token diya tha is ghar ka. So almost half year later, I get to live in the house that we've so beautifully and with so much hard work, literally blood, sweat, tears, guys, ghar ko banane ke liye. And ab tak pura bana nahi hai. Finishing touches are still left. Faj is also impatient. Of course, when I start talking to you all, Faj has to come in. Yes, Faj, even you are coming today. Faj and I am moving out finally into our dream home. So today is the 3rd of May and today is Jumma bhi hai, so I really wanted to move in on a Friday. I just decided ki aaj mujhe move karna. I don't really believe in auspicious days aisa date wagera dekh ke, but Muslims mein we believe ki akrab ka mahina hota hai. Papa mujhe bata rahe the ki akrab ka mahina hota hai and us mahine mein you shouldn't move. So 20th May se pehle I want to be able to finish the move into this home. So that's going to be the plan of action. First things first, maine zohar ki namaz padh li hai and I'm going to go keep Quran Sharif in the house.
हाउस और आज मैं सिर्फ एक ओवरनाइट बैग पैक कर रही हूँ मेरा और फज का, वेयर आई जस्ट टेक लाइक माय नाइट सूट, मेरा जो एक रात के जितना मुझे सामान लगेगा वो, बिकॉज अभी भी साइट पे वर्कर्स है एंड काफी काम चल रहा है, सो वी कांट रियली यू नो जमाओ द कबर्ड्स एंड एवरीथिंग, बट देयर इज आल्सो लॉट ऑफ डीक्लटर दैट वी हैव टू डू इन द प्रोसेस, बिकॉज मेरे पास इतना ज्यादा सामान है एंड आई रियली डोंट वांट टू टेक एवरीथिंग इन डब्बे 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 और वो घर में डब्बे डब्बे भर दो. तो अच्छे से आराम से इस प्रोसेस को लेंगे एंड आई एम व्लॉगिंग दिस एंटायर प्रोसेस फॉर यू ऑल, बिकॉज यू ऑल वर देयर इन द मेकिंग ऑफ द एंटायर हाउस स्टार्टिंग से फ्रॉम स्क्रैच एंड बीच का पोर्शंस आई कुडंट शो यू ऑल, बट नाउ यू ऑल हैव सीन द एंड रिजल्ट एंड आई वांट यू ऑल टू सी द फिनिशिंग टचेस जैसे ऐड हो रहे हैं एंड आई नो यू ऑल मिस द सारा स्क्वाड होम एपिसोड, सो लेट्स पैक अप माई लाइफ इन अ स्मॉल लिटिल सूटकेस एंड गो द सारा स्क्वाड होम. आई कैन फाइनली शो यू ऑल व्हाट सिचुएशन इट इज इन टुडे प्रेजेंट टाइम 3rd May 2024. इट्स मूविंग डे. Sharon has worked so hard on this house alongside me, so now she has been also more excited than I am. I can't wait for it to come all together. It has come all together, yeah, quite a lot. But now today when you finally enter and then start leaving, it's a bit different. Yes. Let's go and read my mother's sleep time. Mommy, it's moving day. It's moving day. Get up, get up. I need help. नहीं, 8 बज गया. मैं उठूंगी 8 बजे. हाँ, 8 बजे उठोगी? Issue told the fishes ना, उठो उठो 8 बज गया है. But नहीं, 8 नहीं बजा अभी. चलो उठो उठो. अरे यार, अभी तू तैयार तो हो जा. तैयार हूँ मैं. क्या करना है? चलो पैकिंग, मूविंग, शिफ्टिंग. शेरिन है ना. कैसी होपलेस हो ना तुम. ओके, वी आर पैकिंग दिस सूटकेस विद माय पर्सनल स्टफ, जो भी मुझे लेके जाना है. फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट इन द हाउस. वापस उठना पड़ेगा कुछ. कितनी कठिन लाइफ है ना मम्मी तुम्हारी. कुछ हेल्प नहीं करती हो बेचारी. मेरी शरीर ने ही सब किया. ओनली लाइन शी चिपका उस टू मी. अभी भी पढ़ी रही हूँ मैं, समझी ना. यस यस. जस्ट गोइंग टू बाय लाइट एंड डोर बेल. माँ, यू नो डोर बेल विच रिंग्स एंड योर टेल स्टार्ट्स बार्किंग. दिस डोर बेल, दिस वी आर गोइंग टू बाय. बाय एंड कम बैक. ओके, वी आर नॉट टेकिंग एनीथिंग एल्स. व्हाट डू यू वांट? व्हाट चार्जर? चार्जर मस्ट बी इन माय रूम. व्हाट डू यू वांट? आई वांट टू थैली द लाइट है ना, उसमें अपने को लेके जाना है. अच्छा, यू एक्चुअली वांट समथिंग? आई थॉट यू प्लेड द डोरबेल फॉर फज. फ्यू मोमेंट्स लेटर. ओके, आई हैव कम हियर टू सिलेक्ट एन आयतल कुर्सी फॉर माय हाउस. उनको आयतल कुर्सी का फ्रेम देखने का. सफेद में नहीं है, बनाने का टाइम नहीं है. ये कौन सी दुआ है? इसलिए हैव ऑल दिस. ये तो बहुत बड़ा है, इतना जगह है. ये कौन सी दुआ है? ये वाली आयतल कुर्सी नहीं है. वो कौन सा है? वो आयतल कुर्सी है ना, वो कूल है. तो वो कूल नहीं, नहीं कूल वाला नहीं मैं बोल रही हूँ, जो सफेद वाला है ना. हाँ, तो उस वो वाला के जैसा आयतल कुर्सी बना के चाहिए मेरे को. बट ऐसी गोल्डन लाइट, एक ही लाइट आनी चाहिए. क्या माप है इसका? ये कितने माप में है? 12x21. हाँ ठीक है, ये कितना आएगा इसका? ओके, आयतल कुर्सी का ऑर्डर दे दिया है. नेक्स्ट स्टेप इज टू गेट अ डोर बेल. आई डोंट हैव अ डोर बेल राइट नाउ. आई हैव अ स्विच बट आई डोंट हैव अ डोर बेल. मेरे को बेल चाहिए, डोर बेल. बजा के सुनाओगे ना? एकदम जो ज्यादा सर को नहीं लगे ऐसी वाली देना. ये बेटर. ये कंडीशन ऑफ द हाउस राइट नाउ ऑन 3rd May. ये सबके हैंडल्स लगने बचे हुए है, इसका टॉप लगना बचा हुआ है. वी वर फर्स्ट गोना पुट द ग्रेनाइट जो किचन का बच गया, बट मुझे इसका लुक नहीं अच्छा लग रहा है. प्लस बहुत जॉइंट जॉइंट आ रहा है अगर आप देखोगे. देन एक सलंग टुकड़ा नहीं मिला, ये ग्रेनाइट ने मेरे को बहुत त्रास दिया. वी हैड टू ब्रेक इट अप, सो आई डोंट वांट टू पुट द ग्रेनाइट एनीमोर. आई एम जस्ट गोना लॉफ्ट दिस ग्रेनाइट एंड कीप इट इन माय स्टोरेज इन द फ्यूचर. मे बी इफ आई वांट टू मेक अ कॉफी टेबल और समथिंग, आई डोंट नो. बट अभी इस पे हम लोग यही सेम लैमिनेट लगा रहे हैं. तो ये काम बचा है, इसके हैंडल्स बचे हैं. मेन डोर का वर्क इज डन, ऑफ कोर्स क्लीनिंग इज लेफ्ट. द साइट इज वेरी डर्टी. दिस इज द हाउस माशाल्लाह. दिस इज द सिचुएशन ऑफ द हाउस राइट नाउ. इधर आयतल कुर्सी आएगी जो अभी मैंने मेकिंग में दी है. इज अ ब्यूटीफुल लॉक बाय एटमबर्ग जो आज ही शेरिन पूरा लगा के आई है. दिस इज व्हाट द लॉक लुक्स लाइक. वी कुड हैव अ रोज गोल्ड दिस आल्सो, बट द लॉक इज सुपर्ब. ये पूरा स्मार्ट लॉक है, सो दिस इज हाउ इट विल वर्क विद अ कोड और अ कार्ड. लॉक मस्त है ना? क्या खराब किया है ये? दिस ही सेड यू विल हैव टू फिल इन बिकॉज़ देयर वाज ऑलरेडी दिस थिंग लॉक ऑलरेडी था ना अंदर, तो हमने भरा हुआ है. अच्छा, उसमें से एयर आता है. तो इसको भरना पड़ेगा सब. हाँ, उधर भी किया साइड. ये भरना पड़ेगा दैट ही सेड. बट लॉक तो लोग लगा के दिए ना, आपसे तो नहीं लगने वाला था ये लॉक. लगने वाला था, खाली वो चीज
हाँ तो 12 इंच का फ्रेम आएगा, 12 दिखाओ, 12 लंबाई में। दिस इज द स्टेट ऑफ द किचन राइट नाउ। इधर स्विच बोर्ड्स लग रहे हैं पैनल के ऊपर और किचन अभी भी चल ही रहा है, हमारा जमानों से चल ही रहा है। तो उसको ऑन करने के लिए गैस पहले उधर से स्विच ऑन करना, गैस को किधर होल बनेगा, वही बोला ना आपने, किधर होल साइड में होगा, इधर इलेक्ट्रिक बोर्ड का हो गया, बट दिखेगा नहीं ना। नहीं नहीं वो बेस्ट रहेगा, ये बेस्ट सॉल्यूशन है ना, ये अंजलि ने बोली है ना आपको। हाँ ठीक है, किचन इज डन, दिस इज डन। प्रकाश अंकल ये लाइट ऐसी दिख क्यों रही है इधर से, ये देखो ना, ये नहीं दिखनी चाहिए ना ऐसी, दबा दो, इस साइड भी पूरी बाहर आ रही है। हाँ बोलो, ये इनफ है, इतना ज्यादा राइटिंग करने मत खोलो इसको। हाँ ठीक है, इतना इनफ है। ये जो फोटो मेरे को भेजी उसमें इतना नहीं खुल रहा था, ज्यादा था, ये पूरा शिफ्ट किया ना उन्होंने उधर। नहीं ये बराबर है, ये मैंने सही किया, चलेगा इतना चलेगा। ये लाइट जब इधर होता है तभी वो पूरा भी नहीं खुलता है ना, बाथरूम भी देखो सारा। ओहो क्या हो गया, सो क्लीन हो गया ना। ओहो डैम गुड, इट फील्स लाइक अ क्राइम टू शो ऑन कैमरा बिकॉज़ आई एम नॉट श्योर हाउ मच आई कैन शो, बट देन ऑल द होम टूर्स विल बी लाइव नो बाय देन। This Sherinette got very beautiful look. Hard है इसको यूज कर करके। इन्होंने सब पे ब्रांडिंग की है, इन लोगों को नाम लिखने का इतना क्या शौक है भाई, हार्डवेयर कंपनी किसको इतना वो है, हर चीज पे दे पुट काफी हार्ड है। बट ये सब लग नहीं रहा आज नल, क्या मैं क्या कौन सा बाथरूम यूज करूंगी फिर आज, संडे तक वेट करो, मंडे को। बट उधर का स्पाउट लगा दो ना, लगा दिया स्पाउट, ये मुझे क्या इसका जॉइंट मिलिंग करना है। ओके इसको मैंने वॉश किया अभी आज, इसके ऊपर टाइल आएगा ना, टाइल आएगा ना उसके ऊपर। हाँ एसिड वॉश किया तो सब क्लीन हो गया, वो ये सब तो बचा है लेकिन क्लीनिंग, ये कब होगा क्लीनिंग, पेंट वेंट जो लगा है ये ना अभी मारेंगे ना, अभी बाइक कोड बाकी है इसका घिसा ही करके। ये लोग इस पे ऐसे ब्रांडिंग क्यों करते हैं हार्डवेयर पे, वो अपनी ब्रांड दिखाते हैं, वो भी डीप करके रखा है वो। क्या कौन देखने वाला है मेरे डोर के हैंडल पे ब्रांड, बंद करो इसको, इसके ऊपर मैट्रेस रहेगा। तो ये इजी इजी लिफ्ट है, इजी हो जाएगा। अब हाय मम्मी, ये 120 केजी है। ये मैट्रेस रहेगा। ये मेरे को कंसील कराने का था पैनल में, अपना इसमें कंसील नहीं होएगा ये। तू कैसे टाइट करेगा? दिस इज माय रीडिंग लाइट फॉर द बेड टू रीड माय बुक्स एंड ऑल, ऐसी हिलती डुलती। बेड आने वाला है, खत्म नहीं हुआ, बराबर है। दिस आल्सो शेरिन ओनली गॉड सो शी ओनली नोस। हे माय फ्रेंड्स आर कमिंग, तमन्ना एंड अमित विल सी इट फॉर द फर्स्ट टाइम टुडे। इवन तमन्ना एम्प्टी के बाद अभी ये ऊपर नीचे, बट ये इसके लिए हैंडल नहीं दिया आपको, हैंडल भी है ना लॉन्ग हैंडल, वो एक शटर इतने से नॉब से खुलेगा, इज़न्ट इट टू स्मॉल द नॉब। इज हर इनिशियल ड्रॉइंग ऑल्सो हैविंग दिस, ओपन हर ड्रॉइंग। ये इसके साथ नहीं नड़ना चाहिए, ऐसा खोलो, ये बहुत ज्यादा हो गया, 90 से ज्यादा है, ये 110 है अभी नहीं लगाए। सब राइट एंगल पे खुलना चाहिए। इसका चेन दिखाई देगा क्या प्रकाश अंकल, इसमें से कांच में से इसमें मालूम पड़ जाएगा कितना नीचे आ रहा है। कोई और मैकेनिज्म नहीं है चेन के अलावा ये कबर्ड के लिए, और कुछ करो ना इसके लिए। एक रॉड आता है लेकिन वो नहीं लगेगा किसमें, कम से कम पट्टी में वो थिकनेस ज्यादा चाहिए। दिस इज माय फेवरेट पार्ट, दे आर आल्सो हिंजिंग द लॉफ्ट का कैबिनेट्स टुडे। इस पे भी चेन ही लगा रहे हो, इस पे भी चेन ही लगा रहे हो, अभी देखता हूं उसके लिए। इसमें मत चेन मत लगाओ, इसके लिए देखते हैं। पहले ये दोनों पे लगा दो भैया, फिर देखते हैं 90 डिग्रीज पे खुलने के बाद भी प्रॉब्लम है। बेसिकली व्हाट्स हैपनिंग इज इफ दीस कबर्ड्स ओपन मोर देन 90 देन इधर डेंट आ रहा है हमारे पीयू में, देखो इधर पेंट में डेंट आ गया। दिस इज द स्मॉल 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 थिंग्स टू परफेक्शन व्हिच कीप टेकिंग टाइम एंड डोंट गेट डन एवर। 1 hour later वी आर बैक टू द करंट टेंपरेरी सारा स्क्वाड स्टूडियोज 3.0 SSS एंड मैम योर इज डीक्लटरिंग द फ्रिज जिसमें लिटरली कुछ खाना नहीं होता। पप्पा किधर है, अच्छा मेरे लिए रुकने बोले। ये तीनों 9-9 feet के बैकड्रॉप, नाउ बेस्ट इसके उधर चढ़ाएंगे कैसे इसको, क्योंकि वो लिफ्ट में नहीं घुसता, लिफ्ट में घुसेगा कैसे, जाने देगा नहीं। 9 feet की कौन सी लिफ्ट होती है उसमें अंकल, ऐसा क्रॉस कर है? हाँ, दो है ना उसमें भी, दो होगी ना, एक बड़ा वाला। हाँ ठीक है आप लोगों को लगता है तो, वैसे भी लेके तो जाना है, इधर से भी लेके ही जाना है, ये तीनों तो लेके ही जाना है। व्हाट टू डू अबाउट द हम तुम और हॉट चॉकलेट का द अप्रैल फूल, या सो वील ट्रैश इट ना, यू ऑलवेज शो इन योर व्लॉग ना, एंड इम्पल्स मेमोरीज, बट वेयर विल यू कीप इज द क्वेश्चन, इज इट गोइंग विद द एस्थेटिक ऑफ
The joke is that nothing. Hey, kata! And I was searching for this. Kahan se nikla? Abhi aisi bahut saari cheez. Oh, ye bag to maine fake di, lekin bag ka tag. We have to throw. Me doing Bharatnatyam. No, this was not Bharatnatyam. What is this? Some fancy dress only in school. This is the candle I bought for my new house. One and only. Open. Please don't drop it on your laptop. Yes. I love white mahogany teakwood. Oh wow. Smells so nice. Yeah. I love it. And also some brands have gifted me candles. So I'm excited to open all that in the new house. Lots of stuff to open. Arey wah. Moksha vlogger Pro Max Impulse ke channel pe jaane wala hai guys ye. Wo 9 feet ke alawa bhi bahut kuch lena hai. Aap log usi ko dekhte mat reh jao. Aap iske sath shuruaat kijiye. This is the biggest freaking trash that I've bought these backdrops. They are important when we need them for Impulse apparel especially. Ke shoots Impulse ka to guys kab hoga, kya hoga, kaise hoga. This moving abhi pata chala aapko ye puri series kyu banegi kyunki ye ek din mein move hone wala samaan hi nahi hai mere paas. Gadda will go. This is the main thing because this space sona hai na aaj. Today is the first sleep. Yes. Tum log hi bolo na dheere dheere move karna. To dheere dheere is beginning today. Mera fridge naked ho gaya pura. Please isko bhi nikal do. My first visit. It's okay. People have noted my first visit in my vlogs. 2023 to khatam ho gaya na, to isko abhi nikalo. Full plane. Guys, don't give ideas. We are decluttering, not adding ideas. Oh, the mattress is gone by. I'll see you in the new house. ये मेरा office table है पुराना जो था वो ही अभी उधर भी वो नया ही था. Guys, my fridge is going. But what are you doing? कितने घर नाचा है ये fridge बेचारा. All of this I'm not taking, guys. It's a garage sale. जिसको जो चाहिए ले लो. Gosh, इतना wine है ना मेरे पास currently, but मैं क्या करूँ इसका क्योंकि I don't drink in the house. More moments later. तुझे बैग रखना है आधा आधा खड़े बैग क्योंकि हमने जो नहीं देखा खाली दीवार की ये जो शूज रखने का जगह है ना भाई शूज भी रखूंगी शूज एंड बैग ब्रो उसका हैंडल रोज गोल्ड है देखा नहीं बैग्स और हाँ ये तो फ्रेम आपको टाइल्स ही चेंज हो गए तो ये बाकी है बड़ा झूमर है ये झूमर आएगा बाप बन रहा है बैकलाइट करूंगा मैं बैकलाइट करूंगा कैंडल नहीं जलाना ऊपर वो सीलिंग काला पड़ जाएगा कैंडल्स मत जलाना कोई छोटे कैंडल से कुछ नहीं होता छोटे कैंडल से कुछ नहीं होता अरे लाइट वाला जलाना फिर बेडरूम देखो एक ही रूम से बट यही बेस्ट है मुझे उधर जाना जा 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 दीवारी से लिख ये वो ग्रेनाइट यही है दिस इज लाइक
my entire, your entire Pinterest board coming to life. Yes, directly. Look at this. You know, it's like transition ना ना जैसे photo देखी, फिर photo को ऐसे swipe करेगी और तेरे घर से आ जाएगा. तो मैं वो मेरे फोन में I was thinking of putting a wall clock, but now I'm really liking it. I'm not putting it. वो इतना साफ सुथरा white. पहले मैं तुम लोगों का प्रोजेक्टर चाहिए इस पे प्रोजेक्टर कॉफी टेबल पे रख के प्रोजेक्ट सोफा इधर आ जाएगा डाइनिंग इधर आ जाएगा तो ये जगह जला जाएगा जितना घूम रहे आई कांट बिलीव एवरी नाउ एंड देन टू वॉक इन दिस हाउस दिस इज वेरी मैं 5 मिनट बाहर मेरे जूते उतरे साफ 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 करना पड़े पूरा सैनिटाइजर से खुद को धो लाइक मेरे को पता है एक भी गाना था मैं वहां गया मेरे को बहुत वीडियो बहुत दिस इज वेरी एस्थेटिक ये बहुत बड़ा नहीं लग रहा है किसका हाइट बराबर लग रहा है गोल्डन लाइट है बराबर लग रहा है परफेक्ट है गोल्डन लाइट दे तुम्हारे हाथ से ठीक है ये मैं हां टच कर ये कुछ नहीं होगा चेंज होगा ना एक और बाप है आप मेरे बेड पे नहीं मूवी देखने के लिए मूवी देखने क्या रीडिंग लाइट बिस्तर बचा है अभी बिस्तर आएगा मैट्रेस और क्या आएगा No, this entire thing is gonna be made in a fabric. वो हेडबोर्ड और मेरा बेड भी फैब्रिक में बन रहा है तो वो ऑन साइड तब बन सकता है जो पूरी साइड क्लीन हो जाए जब मेरा अभी तक क्लीन नहीं है इधर आके जोड़ेंगे ना उसको 2 से 2:30 लंच ब्रेक होता है ना उसको 3 तक है ना क्या 2 से 2:30 लंच ब्रेक होता है ये 3 तक कर आज आप एक काम करो ना पूरा दिन काम करो और फिर रात में आज क्यों मैं 10 बजे जाऊंगा कोई बात नहीं तो मेरी चाहिए नहीं जाऊंगी तो भी क्या पड़ा मेरे को आगे कैसा स्ट्रेस नहीं लेना पड़ता कि मुझे ब्रेक चाहिए क्योंकि इसका घर इतना था आई थिंक दिस कमिंग सिक एनी टाइम लॉर्ड आई हैविंग टू टेक आउट तो मूवी एक मार गया मेरे को मगर स्टैंड अप में आई जाऊंगा मैं तो नीचे क्योंकि ना कलर कितना मस्त है ना एकदम एंड दिस इज गोना हैव अ ट्रॉपिकल वॉलपेपर व्हिच इज आल्सो लव दिस रूम का सब सुंदर पार्ट इज लेफ्ट अभी लाइट लगी है इसमें मिरर है ये देख पक्के का मिरर है लाइट से जरा ए वाह देखो याद है एक बार मैं देखो और पूर्णिमा को 905 वाले घर लेके गई थी और सिर्फ लाइट जला के दिखाई थी आज मेरे को लिटरली फ्लैशबैक हो रहा है तो हर लाइट आ रही है सिर्फ लाइट दिखाई दी मेरा देखो इसमें गोल्ड फॉइल है कितना मस्त लग रहा है ना तूने अभी देखी है ना तुम्हें कुछ ऐसा लग रहा है कि मेरे सबके घर का इंटीरियर तेरे को ही करना है किसी ने भी नेक्स्ट घर खरीदा और इंटीरियर वगैरह चाहिए ना तो सारा से रश करना इंटीरियर से सारा फिर पर्दे है ब्रो सबसे लास्ट में तो पर्दे हैं लगा नहीं जाए अच्छा इधर हेलमेट मारा है नॉट दैट ऊपर ऊपर फ्लोर टू सीलिंग ओ अच्छा पूरा बड़ा लगेगा तो वो आलीशान लगता है और बेड के नीचे भी लाइट रहेंगे और उधर भी लाइट रहेगी तो तू जलाएगी कौन सी इतनी सारी वो तो खुद को भी तो याद है सब लाइट हो गई मैं सीलिंग पे एक भी लाइट पर ये लगाई हूँ और इसको चाहिए मूव होती है बट देखो कौन सा इधर काम करने का है नो व्हिच इज व्हाई आई वांटेड अ वेरी रिलैक्सिंग मूडी एटमॉस्फेयर कि आई वाज लाइक वेरी मूड लाइटिंग ओनली क्योंकि मेरी आंखों में मारता है पूरा दिन लाइट होता है ना आज भी लगा पर हर दिन दीवार भाई मुझे ये लाइट ही पसंद है जो कहते हैं ट्यूब है ना फॉल सीलिंग पे जो लाइट होता है ना डिम हो के आता है ना किंडो मिलेंगे मेरे को अभी तुम लोग हो ना जो मेरे को विश्वास हो रहा है क्योंकि देखो अभी तो मेरे को साइट है साइट है कुछ साइट नहीं है अपन दिसंबर में आए थे ना दिसंबर निकल के आए थे नहीं पूर्णिमा के साथ दिसंबर जैन में थे या जैन में न्यू ईयर हाँ तो जैन में आए थे और हम लोग ऐसे आज ही इन लोग ने ये मिरर लगाए अभी इसके ऊपर लाइट नहीं अच्छी लग रही है ये लाइट हटवा दो क्या
क्योंकि मिरर का वो डिजाइन ही तो खत्म कर दिया। ये लाइट हटवा देती हूँ, ये भी मेरे मुंह पे ही मारेगा ना। तो फिर सही है ना, क्यों जरूरत क्यों? ये हटवा देते हैं। शरीन इधर आओ बच्चा, नहीं अच्छा लगा ना मिरर मेरे को भी नहीं अच्छा। आप हो ना इलेक्ट्रिशियन, आप हटा के उसको पेंटर से कंसील करा दोगे। थैंक यू वेरी मच। दिस लाइट इज नॉट लुकिंग गुड नो अबव द मिरर, इट्स टेकिंग अवे फ्रॉम द आर्च। We have all this light. Even why you don't want the light? You need the light for your face. But all of this is also on my face only. I'm tall. And this is there. So you don't want to remove it? Yeah, the light. But why it's on the top? No, let it be here. Arey, meri mirror ka shape. When you want to dress up alone, this light will be better than putting all four lights. No, but uncle. When she's standing, she'll not come this close. Either khade hoke, we can tilt this to your face. But this can come till her face, na? अरे बट इट्स टेकिंग अवे द शो ऑफ द मिरर, देयर इज सो मच लाइट, इट लुक्स वेरी फोर्स्ड एंड एज सून एज यू एंटर द रूम यू सी इट। दैट्स अ डिफ्यूज लाइट। और ये भी है, ये झूमर जब आएगा तो इधर कितनी लाइट। बट ये तो चाहिए, बट ये तो शो है, इसको पीयू में कराई हूँ मैंने। ये मेरा आइकिया का एग्जिस्टिंग कैबिनेट है, परफेक्ट फिट हो गया ना। बट इसके ऊपर आप लाइट नहीं लगा पाओगे, कुछ फायदा नहीं आएगा। दिस इज अ रेडी यूनिट फ्रॉम आइकिया। आई लव आइकिया डूड, उससे घर बनाओ। अंदर है ना ये हिंजेस, इससे करो। इसका फिटिंग मैम हम लोग के पास नहीं है। मतलब इसका ऊपर से फिटिंग आता है, वो मॉडलर वाले के पास होगा। पर मैंने नॉर्मल कारपेंटर को बुला के लगाई थी लास्ट टाइम। या तो पीछे देखो ना, वो नहीं है इसके पीछे, खोलो इसको बंद करो। अजीत इसके ऊपर तुम क्या लाइट लगाओ? समझ में नहीं आ रहा। वेरी गुड, नहीं कुछ नहीं लगेगा इसके ऊपर, अभी रहने दो। नो लाइट, लाइट पॉइंट को कंसील कर दो। नहीं उल्टा का भी लाइट नहीं मरता है भैया, मुंह पे मारना होता है, क्या बात कर रहे हो आप। उसको कंसील कर दो पॉइंट को, इसको निकालो, इसको पलट के दिखाओ मेरे को। इसके पीछे कुछ तो है, लास्ट टाइम मेरे कारपेंटर ने लगाया था। होल नहीं मार सकते हम भैया। पापा ही सेइंग ही कांट पुट दिस, हाउ डिड राजकुमार पुट दिस? आयतल कुर्सी है मेरे पास है, जो मेरे घर की आयतल कुर्सी है वो रखो। मेरी आयतल कुर्सी नहीं, मैंने ऑर्डर प्लेस की इधर के लिए। द हॉब हैज फाइनली स्टार्टेड वर्किंग गाइस, क्योंकि मैंने गैस वाले को बुला के ये रबर पाइप भी करवा लिया और ये सारी पीवीसी पट्टी भी ऑलमोस्ट लग गई है। सो द किचन इज ऑलमोस्ट रेडी, हार्डवेयर इज लेफ्ट, दैट्स ऑल दैट्स लेफ्ट, दैट्स नॉब एंड हैंडल, जो भी लगाना है वो बचा है। स्विचेस आर इनसाइड, डिड यू सी अमित, स्विचेस स्विच बोर्ड सब अंदर है, देखा क्या कूल है ना। यस वजू, आर यू हैप्पी? आर यू हैप्पी? सो सैड लीविंग माय हाउस एंड कमिंग ओवर हियर। यहां तो खाना ही नहीं मिलेगा उसको बेचारे। क्यों नहीं मिलेगा भाई, इतना अच्छा किचन बना है। दिस वाज सच अ स्टार पीस, ने ना त्रास भी दिया है ना इसमें। ये नहीं देखा अमित आपने? अरे ये तो तमन्ना ने नहीं देखी। और ये अंदर जाता है, अगरबत्ती जितना जला उतना शुभ है। अरे इसमें तो बाद में दर्द है ना, जलने के बाद पहले हाथ से चलेगा तो बस इतना दो। हाँ तो क्या हुआ? बस तो पानी चिपक गया ना पूरे घर में होगा। वापरना नसीब करे दादी, वापरना नसीब करे। तो सब लोग दुआ करो कि मेरे बच्ची का घर फले फूले और वो बहुत तरक्की करे। गणपति मंगल congratulations. हाउस इज रेडी। जरा इतना कंफ्यूज है, खुद खा रही है
आई हूँ, तमन्ना लेके आई है, पर तमन्ना रह नहीं पाई क्योंकि उसको उसका काम था। तुम मेरे को खिलाओ मम्मी। शरण इज सो सो वैल्यूएबल टू अस, उसकी वजह से हमारा घर। थैंक यू सो मच बेबी, थैंक यू सो मच। She got this for us, Tamanna. उसको काम था तो वो रह नहीं पाई अगरबत्ती तक। All right guys, the fridge is here but it's not been connected. Kitchen का उद्घाटन तो हो गया, सब लोग चले गए and it was so nice. But अभी fridge उधर लगना बचा है। Fridge का connection दे रखा है उन्होंने, सिर्फ they've not yet put the fridge inside because they left and the socket and stuff had to be bought. तो वो लेके आए पापा, वो अभी इधर लग जाएगा और एक बार हार्डवेयर लग गया तभी मैं किचन खोल पाऊंगी। तो currently kitchen is not even in openable condition. I don't know what I'm supposed to do with this दूध बिकॉज फ्रिज नहीं चल रहा, तो मैं मम्मी को कॉल करके पूछूंगी एंड कल वो लोग आके क्लीन कर देंगे। बट या आई एम सो हैप्पी कि हमने ग्रेनाइट लिया बिकॉज सच्ची में बहुत सुंदर लग रहा है। उसे त्रास तो दिया बट इट इज ब्यूटिफुल। दिस इज द करंट कंडीशन ऑफ द हाउस द डे आई हैव मूव्ड इन। वी जस्ट हैव अ हाउस, नो सोफा, नो होम वाला फीलिंग्स नहीं है, आर्म चेयर नहीं है, डाइनिंग चेयर नहीं है, बट क्या सुंदर है ना घर माशाल्लाह। लाइक इट्स सो बिग एंड स्पेशियस, इट्स अ फीलिंग। आई रियली ऑनेस्टली लाइक दिस स्पेस। में पापा को भी बोल रही थी कि कुछ नहीं डालना चाहिए, जमीन पे बैठो और ये घर एंजॉय करो, व्यू एंजॉय करो सुंदर सा। किसी बच्ची थी बट लिटरली ऐसे में वापस घर आ रही हूँ बिकॉज वर्कर्स आ गए जब मैं सो रही थी एंड नाउ दे आर कंटिन्यूइंग वर्क व्हाइल आई नीड टू शावर एंड गेट रेडी फॉर माय डे। Move is gonna be crazy. I went back home, changed into my gym gear and now I'm back to this home ka gym. Working out, killing me. Upar mujhe contractor uncle bula rahe hai because he needs me to check something but yahan pe mujhe jaane nahi dene wale because main already bahut late. It's been a crazy busy morning. Busy doesn't cut it actually. मैं जिम गई थी, जिम मेरी बिल्डिंग में ही। जिम के बाद आई वेंट अप, आई डिड अ साइट विजिट, आई केम डाउन अगेन, आई केम होम, आई हैड अ बाथ, आई हैड माय लंच। बहुत ज्यादा गर्मी है बाहर तो दिमाग नहीं चलता जब आप बाहर अंदर करते हो। अभी अमित ऊपर आया है, दैट इज द SSS 3.0। तो करंटली आई एम इन बिटवीन थ्री हाउसेज। मम्मी के घर में मेरा सब सामान है, ऊपर शूट चल रहा है, शूट में मुझे जाना है। आई एम टेकिंग ऑल माई पर्सनल थिंग्स, हीज टेकन ऑल द शूट का सामान एंड देन इवनिंग अगेन आई हैव टू गो टू द साइट व्हाइल दे आर कॉन्स्टेंटली कॉलिंग एंड coordinating for the aquaguard का tap and this and that and उधर पीने का पानी नहीं है, aquaguard अभी तक लगाया नहीं है, बर्तन धोने का नल अभी तक लगाया नहीं है और flush भी नहीं चल रहा है। so in the morning also to go to the washroom I had to literally run back home to go to the washroom because उधर का flush नहीं चल रहा है। so this move is pretty chaotic। आप लोगों को पता है मुझे कल शाम को जाना था एक event पे and I literally said yes I will go and I could not make it. now I've told them not to RSVP me yes to any event because it feels very bad if you commit and you can't make it. तो आई ऑलवेज लाइक टू मेक श्योर कि अगर मैंने हाँ बोला है तो मैं जाऊँ ही इवेंट पे। बट कल रात को आपने खुद ने देखा कि हर चीज डिले हो गई बिकॉज गैस नहीं लगा था एंड स्टोव नहीं चालू था और फिर बाद में स्टोव चालू हुआ, बाद में दूध उबाला। एंड जस्ट आई वॉन्ट टू प्रायोरिटाइज माई हाउस राइट नाउ। आई टेक द स्टेयर्स व्हेनेवर आई गो फ्रॉम द 9th फ्लोर टू द 12th फ्लोर एंड सो डज फज। ये सब शिफ्टिंग में सबसे ज्यादा हैरान तो मेरा फज्जू है बिकॉज इज नॉट अंडरस्टैंडिंग मुझे लेके नहीं जा रहे, इतना पसारा क्यों है हर जगह, मैं कहाँ जाऊँ, मुझे क्यों नहीं कोई प्यार कर रहा है। फज्जू इज ऑल्सो नॉट बीन वेल टुडे, ही इज ऑल्सो गॉट लूज मोशंस। चुमिचो बच्चो शिपी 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 मेक यू शिपी शिपी मेक ऑन द चेयर ओके शिपी चपा चपा। वी विल गेट द फुल हाउस रेडी ओके मामा, वी विल गेट द फुल हाउस रेडी टुमारो, नॉट टुमारो, सम डेज होपफुली। गर्म ही नहीं हो रहा है ब्रो, मैं थक गई, बहुत ज्यादा थक गई हूँ। घर है जिंदगी भर का चीज है तो थकान देगा ही वो। I had two brand shoots to do but I have decided only to do one because मुझे नहीं हो रहा है, मतलब मैं कितनी बार मुझे कॉल्स आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं साइट पे से एंड आई एम नॉट एबल टू शटल बिटवीन द टू। सो नाउ वी हैव वन मोर शॉट रिमेनिंग जो हम आउटडोर लेने वाले, उसके बाद में भारो भार सीधा साइट पे चली जाऊंगी। व्हेनेवर आई सी साइट इट्स द न्यू हाउस स्टिल बिकॉज अब तक वो साइट ही है, जब तक वो वर्कर्स है तब तक वो साइट ही है। क्या कर रहा है, वन क्लोजिंग शॉट इन अ रील इन अ कैफे, सो दैट क्लोजिंग शॉट लेने आया है।
उसके बाद क्लोज एंड गो घर देखने के लिए. ये रील में मुझे लास्ट शॉट में दिखाना है दैट आई एम ऑन अ डेट. डू यू वांट टू मीट माय डेट? मीट माय डेट विथ कुल्लर. खाली कुल्लर में मेरे साथ चीयर्स करने के लिए. तब मिलेगा मौका तुझे. किसके साथ डेट पे जाना है बोल तू? नाम ले. अच्छा श्योर है ना? अच्छा. आज का धासू सनसेट मिस हो गया गाइज, बट घर में चल रहा है काम करेंटली. आई मेड देम रिमूव द फ्लोटिंग शेल्फ जो इधर डाला था एंड नाउ वी आर पुटिंग अ रॉड बिकॉज आई रियलाइज इट्स टू हाई अ शेल्फ. जब आप यूज करने लगो घर तभी आपको समझेगा कि यू नो ये बहुत हाई शेल्फ है और जो भी मैं सामान डालूंगी पीछे चला जाएगा. वी आर पुटिंग अ रॉड ऑन बोथ साइड्स फॉर आर क्लोथ्स एंड दिस स्मॉल स्मॉल थिंग्स आई वाज जस्ट पॉइंटिंग आउट टू द कार्पेंटर अंकल के ये ऐसा ये ऐसा ये क्यों है. लाइक ये ड्रॉअर करंटली लेवल में नहीं है सो दे आर गोइंग टू गेट दिस ड्रॉअर लेवल्ड. योर माय जीबीएल वाला स्पीकर विल कम एंड देन उसका बूम बॉक्स इधर आएगा. तो हम लोग ने प्रॉपरली ये कंसोल ऐसा बनाया है कि इट कैन होल्ड ऑल माय इलेक्ट्रॉनिक्स दैट आई हैव. लाइक आई डोंट हैव अ टीवी सो वी डोंट हैव अ टीवी ओवर हियर. वी विल हैव माय जीबीएल. अच्छा अभी तक आपने रूम टूर तो देख लिया है और यहाँ पे मैंने प्रिंटर के लिए एकदम कूल ऐसा बनवाया है जो ये निकलेगा. तो हमारा प्रिंटर इधर होस्टेड होगा. स्लाइडिंग इतनी स्मूद नहीं है करंटली, वो सब कर देंगे. माई फ्रिज इज ऑल्सो हियर फाइनली. जगह पे लग गया फ्रिज एंड चालू भी है. मैं तो बैठ के एडिट कर रही हूँ एंड लुक हु हैज कम फ्रॉम हर डे एट क्रॉफर्ड मार्केट. Yeah, literally, ma'am has got every day to get us these hardwares, everything. Like you can see hardware, electric wise, last minute everything has been done by Sharon. And अभी उसने मुझे realize करा है कि see the skirting is done because she was coordinating with the wooden flooring. See, but the skirting looks so good. Like dehlij बन गई है कि room में. अभी wooden flooring का एकदम proper demarcation हो गया. I really like how it looks. अभी clean नहीं है, but I'm sure जब तक आपने home tour देखा होगा clean ही होगा. रात के 10:30 बज रहे हैं और मैं और हम बैठ के एक बैग पैक कर रहे हैं हमारी चीजों का जो जो उधर लेके जाना है. फज को आज हम पहली रात उधर लेके जाएंगे तो वो फज का बोल, पानी का एक हैंड वॉश जो मैंने डोमागो के फेस वॉश के पंप में डाला है, स्कॉच ब्राइट, विम बार. दिस इज द घरेलू चीजें यू हैव टू डू गाइस. एंड देन आई नीड अ कंटेनर. देन आई हैव टेकन टिफिन जस्ट टू कीप सम स्टफ दैट आई विल मेक. पीनट बटर एंड व्हाट इज दिस, पाइनएप्पल शक्कर डाला है इसमें सत्यम ने. ऑल माय अंडे का सीजनिंग्स, मेरी दवाइयां और ये भी कुछ स्कॉच ब्राइट ही है. Garbage bags are not there. Just the basic essentials I'm taking. My PR is still coming to this house only. जब तक मेरा घर पूरा सेट नहीं होता I can't change my address for brands just yet. So now we are taking this much and going to the house just so that कल की सुबह निकल जाए. Actually every meal and every day I have to modify things as per what is needed. पूरा घर सेट करने तो बहुत टाइम लगेगा but अभी I'm just scraping through till I get the housework completed. One eternity later. Right now I'm just living out of suitcases. जितना जितना necessity है उतना उतना सामान I'm bringing. दो अमूल ताजा मैं लेके आई हूँ अभी आज किचन में रखने के लिए. हार्डवेयर लगा दिया है. They've put the knobs in place for just the knobs वाला cabinets. They are still left to put handles over here जो शेरन आज जाके लेके आई है because I didn't really like the handles they got me. So this has been put but we still don't have a handle for this door. और इधर Kent का purifier आएगा और हमारे पास Kent के लिए मतलब water purifier के लिए नली नहीं. इधर नल आना चाहिए जो नल मंडे को लगने वाला है. सो दैट इज ऑल्सो पेंडिंग. सो राइट नाउ आई हैव दिस यूनिट बट आई डोंट हैव अ नल एंड आई डोंट हैव द केंट आरो. केंट वाले ने इधर ही कहीं छोड़ के गया. हाँ इधर छोड़ के गया, मंडे को आके इंस्टॉल करेगा. दैट्स द अपडेट फ्रॉम दिस मूविंग इन सेशन. सो आई कैन ओपन ऑल द शटर्स व्हिच हैव द नॉब्स. सो वी हैव शटर्स ओवर हियर ऑल्सो दैट हैव नॉब्स. लुक्स रियली क्यूट. द स्मॉल शटर्स कैन हैव नॉब्स एंड दे लुक रियली क्यूट बिकॉज इनका छोटा है. ये बड़े वाले जो है उसके लिए आई वॉन्टेड हैंडल. सो पतले वाले हैंडल्स शरण आज लेके आएगी जो एग्जैक्टली सेम अपने मेन डोर के कंसोल के बाहर भी है. चार्जिंग माय लैपटॉप ओवर हियर एंड गेटिंग द वाइब ऑफ व्हाट लैपटॉप्स विल लुक लाइक ओवर हियर बिकॉज़ द इंपल्स टीम इज गोइंग टू बी हियर सिटिंग एंड वर्किंग जस्ट गेटिंग अ फील ऑफ द हाउस. ये वाली लाइट पता है हम लोग इतना बैक एंड फोर्थ गए बिकॉज मुझे ये लाइट शोरूम में अच्छी लगी फिर घर में इतनी अच्छी नहीं लग रही थी. वी वेंट बैक एंड फोर्थ बट नाउ वी स्टक टू इट. मैं बहुत लंबी हूं ना तो इसलिए ये मेरे को नड़ती अगर मैं उस साइड से आती हूँ बट इट्स ओके. मैं इतना झुक के किचन काउंटर के अंदर नहीं जाने वाली. एंड इसका ड्राइवर बाहर है बिकॉज ये बीम है ना तो ये बीम के अंदर वी कांट रियली कट एंड पुट अ ड्राइवर इनसाइड. सो दिस इज वन सिचुएशन दैट्स अ लिटिल मेसी इन द हाउस. अदरवाइज ऑल द वायर्स ऑफ माय हाउस हैव बीन कंसील्ड एंड एवरीथिंग इज कस्टम मेड टू द इलेक्ट्रॉनिक्स दैट आई हैव. मतलब आपको एक भी वायर नहीं दिखेगी. आप देख सकते हो सारे स्विच बोर्ड भी हमने अंदर की ओर रखे हैं. लाइक काउंटर के अंदर स्विच बोर्ड है सो दैट ये ग्रेनाइट के इधर बिल्कुल भी स्विच बोर्ड ना हो. सो वी हैव स्विच बोर्ड इन साइड द शटर्स ओवर हियर एंड
we will have switchboards for my team people to work over here. यहाँ पर बट यहाँ पे डाइनिंग के चेयर्स आ जाएंगे तो वो छुप जाएगा. So it's very seamless. We've already done a lot of shagun in this house, mashallah se. But one shagun that I really wanted to do is keep my impulse coffees in this beautiful kitchen cabinet. So, आज अभी ये किचन में मैंने कुछ भी सेटअप नहीं किया. And the first thing that will go in this cabinet will be my impulse coffees, mocha pe choka. So stunning, I love it. Beautiful. पूरे हम दोनों cabinets को impulse से भर देंगे. Because आखिर ये किचन में बनने तो सिर्फ कॉफी वाली है. मैंने अपने अंडे का पैन लगा दिया है बट somehow वापस मुझे गैस चलानी नहीं आ रहा है. मुझे सिर्फ लाइटर ही जल रहा है, गैस नहीं जल रहा है. इवन दो मैंने गैस उधर से चालू किया तो मुझे मम्मी से पूछना पड़ेगा कि और कोई बटन है क्या दैट आई एम नॉट टर्निंग ऑन, कि गैस नहीं चालू हो रहा है. आई डोंट नो, मुझे अगरबत्ती करनी थी बट आई डोंट हैव दोज लाइटर्स. दिस इज द ओनली वे आई कैन लाइट. सो नाउ आई हैव टू वेट फॉर माय मम्मा. इट्स ऑलरेडी पास्ट 12 इन द नाइट, सो आई एम गोना गो टू स्लीप. आई वांट टू एडिट अ व्लॉग, सो आई थिंक आई विल गेट टू दैट. मैं थोड़े कप्स भी लगा रही थी, बस कल सुबह की कॉफी मैं इधर ही पीऊंगी. आई हैव गॉट पप्पा cup by mistake. Alright guys, I'm gonna end this vlog right here. Moving in day 1 and 2 complete. I don't know successfully complete ki kaise complete, but kaise na taise complete ho gaye hai. I'm still all over the place in between 3 houses, juggling a lot of work at Impulse, Sara Sarosh and moving houses. I'm trying my best ki main zyada kaam ke commitments na lo, aur Impulse aur brand deal wise bhi maine itna kuch nahi liya ye mahine mein, taki main pura focus is ghar ke shifting mein kar saku. Cause I'm shifting and making sure that the house is perfectly done up. I really don't want ke hum rehne lage uske baad aise maintenance problems aaye ke, you know, of course aayenge. Once you start living also there is, it's a house, people are going to use it, there's going to be issues with it. But just as much as I can ensure that we have a functional home along with a beautiful home, see liye we are making the move as the workers are doing their work and not really moved in after they're completely exited. And I'm happy with this decision, just that I have to live out of suitcases for a couple of days. This is going to be an intense series. I hope you all enjoy watching. If you did, don't forget a big thumbs up. 40 Sasko Shahar goes to Apoorva. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be part of the Sasko Shahar, you know what to do. Hit subscribe button and bell icon. Right next to you, I'll see you comment down below saying hashtag Sara Score and subscribe to my next video, Sara Score Shahar. I'll see you guys in another video. Bye guys. Love you.